नमस्कार, हमारे YouTube में आपका स्वागत है। आज हम आपको खांसी की जानकारी देते हैं। खांसी दो प्रकार की होती है, गीली खांसी, सूखी खांसी। गीली खांसी अर्थात पुरानी खांसी, श्वसनीय शोथ, ब्रोंकाइटिस, श्वसनीय विस्फार, ब्रोंकिएक्टेसिस, ट्यूबरकुलोसिस, लंग्स की डिसऑर्डर, इसमें बलगम निकलता है। कुछ जानकारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। दूसरी नंबर सूखी खांसी, गले या स्वर यंत्र लैरिंग्स में कंजेशन हो जाता है। फुफ्फुसावरण प्लूरिसी है। आबुला मेगेली, इसके अलावा इन्फेक्शन इस्नोफिलिया बढ़ने से निमोनिया से भी खांसी आती है। बच्चों में प्रायः काली खांसी आती है, अर्थात किसी भी उम्र में काली खांसी आ सकती है। दमा अस्थमा में खांसी आती है। कार्डियक अस्थमा में भी खांसी आती है। धन्यवाद। यह YouTube आपको कैसा लगा? अच्छा लगे शेयर एंड सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।